हम लोग निकलने लगे कलाम से वापस लाहौर के लिए। माइंड था डैनो वैली, नथिया गली, मरी, ये सारा व्यू कैप्चर करके जाने का, लेकिन मौसम भी काफ़ी ज़्यादा ख़राब है, बारिश हो रही है हल्की हल्की और टाइम भी बहुत शॉर्ट है, काम है पीछे करने वाले, तो इसलिए हमने डिसाइड किया है कि हम ये है जी कलाम माल रोड और हल्की हल्की बारिश हो रही है। और यहाँ से जो मिंगोरा है वो है 100 किलोमीटर, और जो 100 किलोमीटर का सफ़र है उसमें टोटली ऑफ रोड है। बीच में थोड़ा थोड़ा हिस्सा जो है 1 किलोमीटर 2 किलोमीटर का सही मिलता है, कुछ कुछ एरिया में। ज़्यादातर जो है वो है ऑफ रोड। सैलाब की वजह से यहाँ पे रोड ख़राब है, पहले रोड ठीक था। और अभी हम माल रोड से ही कर रहे हैं, सुबह 7 बजे का टाइम है और हमने पहुँचना है शाम तक पिंडी। हर हाल में हल्की हल्की बारिश हो रही है तो बारिश में गीले भी हो रहे हैं। बाकी हम सारा सामान लेके आए हैं और बारिश में पहनने वाला सूट नहीं लेके आए, वो इसीलिए कि ज़रूरत नहीं पड़ती, कभी कभार ज़रूरत पड़ती है, कभी नहीं पड़ती। अभी वाटर क्रॉसिंग से गुज़र रहे हैं, नीचे से चश्मे गुज़र रहे हैं, बहुत ही खूबसूरत व्यू है। ये जो मिंगोरा, बैरीन, जितने भी ये सिटीज़ हैं सारे स्वाद में ही आते हैं, बेसिक्स इनका स्वाद ही कहलाया जाता है। और ये भी रोड सही आ चुका है। अभी यहाँ पे थोड़ी बाइक तेज़ चलाएंगे ताकि सफ़र जो है वो इजीली तय हो सके। और साइड पे जो है रिवर है। अभी तो बहुत मज़ा आ रहा है क्योंकि हल्की हल्की बारिश हो रही है, कपड़े वगैरह गीले नहीं हुए। और ये जो हल्की हल्की बारिश है ये हमें फुल गीला कर देगी क्योंकि सफ़र बहुत ज़्यादा है। अगर तो रुक गई तो फिर तो बचत हो जाएगी, अगर ये बारिश नहीं रुकती तो फिर हम कंप्लीट गीले हो जाएंगे और मज़ीद रास्ते में कपड़े भी चेंज करने पड़ेंगे। सो देखते हैं क्या बनता है। और अभी तो मज़े से सफ़र हो रहा है। यहाँ पे जब भी वेदर बारिश का होता है तो सामने जो है बादल बहुत खूबसूरत लगते हैं, एक अलग ही नज़ारे मिलते हैं जब बारिश का मौसम बनता है। अभी दोबारा से ऑफ रोड आ चुका है। ऑफ रोड में मज़ा तो आता है लेकिन टाइम बहुत लगता है। अगर टाइम कम हो तो आप जल्दी सफ़र नहीं तय कर सकते, जितनी मर्ज़ी कोशिश कर लें ऑफ रोड पे टाइम बहुत ज़्यादा लग जाता है। और ऊपर से जब बारिश होती है तो तब रोड के ऊपर कीचड़ हो जाती है तो बाइक स्लिप होने के चांस भी बहुत ज़्यादा होते हैं, तो हम एहतियात। तो बारिश हो रही है तो रोड फुल गीला है और शूज़ों को बचाने के लिए ये तरीका अपनाया जा रहा है, टांगे ऊपर करके, और कोशिश की जा रही है कि शूज़ बच जाएं। बाकी जितने बच सकते हैं बचाएंगे। और बाकी गीले तो हो ही रहे हैं। उम्मीद है जितना सफ़र हमने तय करना है हमें रास्ते में 3-4 बार कपड़े चेंज करने पड़ेंगे।
and I can't be without you, without you. I never see you happy, you always treat me badly. You say you're always tired, and you're mad. Why don't you get a life and leave the flame behind? And I can't be without you, without you. What we made that plan, we didn't care. Was a mistake, what I never saw it. Why we made that plan, we didn't care. Was a mistake.
इधर बारिश हो चुकी है तेज़, कपड़े हो रहे हैं फुल टाइम गीले और सफ़र जो है वो कंटिन्यू कर रहे हैं। हर हाल में हमने आज पहुंचना है। बारिश भी रुकने का नाम नहीं ले रही। सुबह 7 बजे निकले हैं और दोपहर को 1 बज रहा है। मुसलसल 5 घंटे हो गए हैं, 6 घंटे बारिश नहीं रुक रही। जब से हम चले हैं तब से बारिश हो रही है मुसलसल।
हम पहुंच चुके हैं जी बहरीन बाज़ार। बहरीन बाज़ार के ये साइटों पे होटल नज़र आ रहे हैं, ये रिवर की जगह पे हैं। जब भी सैलाब सबसे ज़्यादा आता है तो इस बहरीन में आता है। स्वात के जितने भी सिटीज़ हैं उन सबसे ज़्यादा अगर सैलाब आता है तो ये बहरीन सिटी में आता है। उसकी रीज़न ये है कि यहाँ पे जहाँ सामने जितने भी आपको होटल नज़र आ रहे हैं राइट साइड पे और लेफ़्ट साइड पे, ये सारे के सारे इन्होंने रिवर की जगह ली हुई है। जब रिवर की जगह ले लोगे तो जब पानी का फ़्लो ज़्यादा होगा तो ऑटोमेटिक सैलाब के चांस बहुत ज़्यादा बढ़ेंगे। सो इन लोगों को चाहिए कि ये जगह छोड़ के ऊपर की तरफ शिफ्ट होना चाहिए या आगे पीछे होना चाहिए। हर साल इतना नुकसान झेलने के बावजूद भी ये लोग नहीं सीखते। अभी बहरीन से करते हैं नाश्ता। तो सुबह 7 बजे निकले हैं वहाँ से कलाम से, और अभी वहाँ से करते हैं नाश्ता करने के बाद निकले हैं यहाँ से इस्लामाबाद के लिए।
यार बाइक हो चुकी है बंद मिसिंग करने के बाद, और अभी चेक करते हैं मसला क्या, रिज़र्व लगने वाली है। पेट्रोल तो काफ़ी ज़्यादा रिज़र्व लगनी नहीं चाहिए, लेकिन फिर भी ट्राई कर लेते हैं रिज़र्व लगा के। और जब भी आपने बाइक पे निकलना है तो आपने एक टूल किट साथ रखनी है और एक प्लग साथ रखना है बाइक का। पेट्रोल भी काफ़ी है इसके अंदर और स्टार्ट भी नहीं हो रही। और इसकी जो रीज़न है बंद होने की, वो टंकी के अंदर गैस इकट्ठी होती है। टंकी के अंदर गैस इकट्ठी होने के बाद ये पेट्रोल देना बंद कर देती है टंकी नीचे कार्बोरेटर को। तो उस वजह से जो है ना बाइक के अंदर पेट्रोल नहीं होगा कार्बोरेटर के अंदर, तो ज़ाहिर बात है बाइक नहीं चलेगी। और ये सिस्टम जो है होता है 150-200 सीसी के अंदर, 1 to 570 के अंदर इन्होंने गैस का सिस्टम नहीं दिया होता, नीचे ज़्यादा से पाइप नहीं लगाया होता। ये मेरी बाइक के अंदर गैस का पाइप लगाया हुआ नीचे, तो इसीलिए जो है ना प्रेशर जब बनता है टंकी के अंदर तो फ्यूल देना बंद कर देती है कार्बोरेटर को। मैं आपको बताता हूँ कि मेरी बाइक के साथ ये किस तरह हुआ है। जब हम जा रहे थे कलाम की तरफ तो मेरी बाइक का जो पेट्रोल है वो लीक हो रहा था, क्योंकि गैस इकट्ठी हो रही थी टंकी के अंदर, तो वो पेट्रोल थोड़ा थोड़ा बाहर निकाल के गैस रिलीज़ कर रही थी। तो पाइप जो था वो टूट चुका था, तो मैंने देखा पाइप टूटा हुआ और पेट्रोल जो था वो उसके पास गिर रहा था, स्पार्क जहाँ से होता है प्लग के पास गिर रहा था। तो मैंने सोचा अगर प्लग के ऊपर पेट्रोल गिरा तो बाइक को आग भी लग सकती है, तो इसीलिए मैंने जो है ना उस पाइप के आगे एक नट लगा दिया, उसको पाइप को बिल्कुल ही बंद कर दी जहाँ से गैस बाहर आ रही थी। तो जाते वक्त सफ़र तो रहा ईजी, अब वापस आते वक्त हमें ये बाइक जो है ना इस तरह तंग कर रही है। अभी आगे जाएंगे और आगे से जो है ना उसका नीचे नट लगा है गैस वाले पाइप के आगे, वो नट उतारेंगे और बड़ा पाइप लगा के नीचे तक छोड़ेंगे, ताकि अगर गैस रिलीज़ हो भी तो वो नीचे गिरे ना कि स्पार्क वाली जगह पे। ਜਦੋਂ ਸਾਡੀ ਢੂਈ ਥੱਕ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਉਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇਹ ਸਹਾਰਾ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਖੜੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਬਾਈਕ ਤੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਢੂਈ ਨੂੰ ਸਹਾਰਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਸਫ਼ਰ ਕੰਟੀਨਿਊ ਮਜ਼ੇ ਨਾਲ। ਆਵਾਜ਼ਾਰ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਜਿੱਥੇ ਥੱਕੀ ਉੱਥੇ ਖੜੇ ਹੋ ਗਏ ਔਰ ਮਜ਼ੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸਫ਼ਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ, ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਆਵਾਜ਼ਾਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚ ਰਹੇ ਹੋਵੋਗੇ ਕਿ ਬਾਈ ਨੂੰ ਕੀ ਦੌਰਾ ਪੈ ਗਿਆ। ਉਹ ਬਾਈ ਦੌਰਾ ਨਹੀਂ ਪੈ ਗਿਆ, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਥੱਕ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਨਾ ਬਾਈਕ ਚਲਾ ਕੇ, ਉਦੋਂ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਇਹ ਸਹਾਰਾ ਲੈਂਦੇ। ਜਦੋਂ ਸਾਡੀ ਢੂਈ ਦੀ ਬੱਸ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਅਤੇ ਉਦੋਂ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋ ਕੇ ਅਤੇ ਢੂਈ ਨੂੰ ਜ਼ਰਾ ਸਾਹ ਦਵਾਈਦਾ। ਇੰਝ ਹੀ ਰਸਤੇ 'ਚ ਕਿੰਨੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋ ਜਾਈਦਾ ਅਤੇ ਢੂਈ ਨੂੰ ਸਾਹ ਦਵਾ ਲਈਦਾ।
यार ये चेक करो, शूज़ों में से पानी निकल रहा है, शूज़ों में से पानी से फुल भर गए पानी से, पैंट भी फुल गीली है ग्लव्स भी गीले और हाथ भी और जैकेट भी। और अब यहाँ पे ठंड भी लग रही है क्योंकि मौसम यहाँ पे बहुत ठंडा है। गीले कपड़े होने की वजह से मज़ीद ज़्यादा ठंड लग रही है। अभी लेंगे बारिश से बचने के लिए सूट पहनेंगे, उसके बाद जो है ना अगला सफ़र कंटिन्यू करेंगे।
सो ग्लव्स और पूरे गीले हो चुके हैं, हम पानी पानी हो गए। और अगला सफ़र जो है वो करेंगे बरसाती पहनने के बाद। गोप्रो की बैटरी हो चुकी है लो। उम्मीद है आप सबको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं अगले कंप्लीट वीडियो में।